हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी को ठीक करने के घरेलू उपचारों की। दोस्तों, सर्दी के दिनों में शरीर में कफ की वृद्धि हो जाने से अनेकों बीमारियां लगने का खतरा बढ़ जाता है और कफ के कारण हमारी जो डेली लाइफ है उस पर भी सीधा असर पड़ता है। इसलिए खांसी को शांत रखना या यूं कहें कि खांसी को कंट्रोल में रखना वो बहुत ही जरूरी है। मौसम बदलने के साथ ही हमारे शरीर में काफ़ी सारे बदलाव आने शुरू हो जाते हैं। जैसे कि हमारे शरीर में काफ़ी सारे चेंजेस आने के कारण हमें खांसी लग जाती है, जुकाम लगता है, गले में खराश होती है और भी काफ़ी सारे इन्फेक्शंस हो जाने का डर होता है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो कफ से ही शुरू होती हैं और जैसे ही कफ बिगड़ता है तो ये चीज़ें बढ़ती जाती हैं। आज हम बात करेंगे कि कफ को संतुलित रूप में रखने के लिए हम क्या-क्या घरेलू उपचार करें जिससे हम खांसी पर कंट्रोल रख सकते हैं। सबसे पहले है गुड़। सर्दियों में ये एक उत्तम औषधि है क्योंकि जब भी कफ का संतुलित बिगड़ता है तो हमारे शरीर में फास्फोरस नामक केमिकल की कमी हो जाती है और गुड़ में फास्फोरक नामक का केमिकल जो है वो भरपूर मात्रा में पाया जाता है। गुड़ इतना शक्तिशाली है कि हम एक दिन के नव जन्मे बच्चे को भी ये देते हैं। गुड़ का रंग जितना गहरा भूरा लाल होगा उतना ही वो अच्छी क्वालिटी का होगा। इसलिए ज्यादा से ज्यादा गुड़ का सेवन करने से फास्फोरस नामक केमिकल की कमी पूरी हो जाती है और इसकी कमी पूरी होने के साथ ही आपका जो कफ है वो भी ठीक हो जाता है। दूसरा है अदरक। अदरक का इस्तेमाल भी खांसी के लिए बहुत ही लाभदायक है। अदरक का रस निकालें, इसमें बराबर मात्रा में शहद मिलाकर हल्का गर्म कर लें और इसका सेवन करें। खांसी के साथ साथ ये औषधि गले के इन्फेक्शन को भी खत्म कर देता है। अगला है हल्दी। दूध में हल्दी का 1/4 चम्मच मिलाकर उबालें और रात में पीकर सो जाएं। दूध की जगह पानी में भी हल्दी को उबाल कर लिया जा सकता है। 3-4 दिन तक लगातार लेने से आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। गले के हर तरह के इन्फेक्शन के लिए ये औषधि बहुत ही अच्छी है। 1 गिलास दूध में 1/4 हल्दी और 1 चम्मच देसी घी मिला लें और उसको गरम गरम पिएं। आपके गले में जो खराश होगी वो भी ठीक हो जाएगी और अगर आपके आवाज़ में कोई भारीपन होगा तो वो भी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको सूखी खांसी है उसमें भी आपको बहुत ही आराम मिलेगा। अगला है तुलसी पत्ता। तुलसी के पत्ते लें या फिर तुलसी का रस निकालें। इसमें आधा चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाएं। इसको हल्का गर्म कर लें और रोज 1 चम्मच का सेवन करें। जब भी आप ये मिश्रण लें उसके 1 घंटे तक कुछ भी ना खाएं तो आपको जो है वो और भी आराम मिलेगा। उसके बाद है दालचीनी। दालचीनी का पाउडर आधा चम्मच लें और उसे 1 चम्मच शहद में अच्छी तरह से मिला लें और उसका पेस्ट बनाएं और हल्का गर्म करके उस मिश्रण को यानी कि उस पेस्ट को थोड़ी देर के लिए चाटें। 3 से 4 दिन तक आप इस चीज़ का उपयोग करें और आपके जो गले में अगर कभी बलगम हुई हो खांसी की वजह से उसमें भी आपको राहत मिलेगी और आपको खांसी में भी राहत मिलेगी। आखिर में है काली मिर्च। 5 से 6 काली मिर्च को दरदर कूट लें और फिर तवे पर आधा चम्मच गाय के घी का डालें और जो भी आपने काली मिर्च कूटी थी उसे उस घी में डाल दें और इस मिश्रण को आप 1 से 2 मिनट तक गर्म करें। जब आप खाना खाने लगेंगे, खाना खाने के 1 घंटा पहले आप इस मिश्रण को मुंह में डाल लें और उसको थोड़ी देर चूसें। या फिर जब आप रात का खाना खा चुके हो, आप रात को सोते वक्त इस मिश्रण को ले सकते हैं। इससे क्या होगा, इससे आपकी जो सूखी खांसी है उसको भी लाभ मिलेगा और अगर आपके गले में कुछ बलगम की प्रॉब्लम हुई है तो उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। ये उपचार कोई भी एज के व्यक्ति ले सकते हैं, छोटे बड़े बुजुर्ग बच्चे कोई भी ले सकते हैं क्योंकि काली मिर्च का कोई भी गलत असर नहीं होता। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे जानकारी वाले वीडियोस बनाते रहें तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपना कीमती वक्त देने के लिए हम आपके आभारी हैं। धन्यवाद।